2024, the simulation special coverage. Airbus simulation Disney Elliott. Aviation satellite Bombarkan. Its exciting program contains dialogue scenes and issues not suitable to children. Parental guidance is encouraged. Hi girls. क्या टिया में आज रात को एक फिल्म देख सकते हैं? सोचना पड़ेगा। कौन सी पिक्चर? दिल को छू लेने वाली एक फैमिली ड्रामा है। हाँ, बच्चों के टाइप्स की स्टोरी। डरावने सपने, गुड़िया का बदला? नहीं, मुझे नहीं लगता। क्यों नहीं? क्योंकि तुम ऐसी फिल्म देखने के लिए बहुत छोटी हो। बट इसमें क्या बड़ी बात है? I mean, मैंने ये फिल्म पहले भी देखी है और साफ पता चलता है कि उन्होंने ब्रेन्स के लिए नूडल्स यूज किए। सीक्रेट मत बताओ।